الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. آمنت بالله صدق الله ومولانا العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم المقام واجب الاحترام حضرات سامعین الکرام، آج کی جمعہ کی اس نشست میں قرآن مجید فرقان حمید سورہ روم آیت نمبر 41 21 پارہ سے تلاوت کی ہے، اور اس آیت کے ذیل میں جو موضوع چلا آ رہا ہے آج غالباً اس سے متعلق چھٹا جمعہ یا ساتواں جمعہ ہے. موضوع آپ حضرات کے سامنے جو چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ معاشرہ کے اندر، گھر میں، ریاست میں برکت اور بے برکتی، اور اسی طرح خوشحالی، کشادگی، فراوانی اور قسم کرسی، بحران، اس کے اسباب اسلامی تعلیمات کے تناظر میں کیا ہیں، اور ہمارے ہاں معاشرہ میں اس حوالے سے کیا سوچ اور روش پائی جاتی ہے. چنانچہ آج کی اس نشست میں بھی آپ حضرات کے سامنے کچھ اسباب ایسے بیان کیے جائیں گے کہ جن کا تعلق برکت سے ہوگا یا بے برکتی سے ہوگا. تو خوب توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں، اس لیے کہ ہر آدمی، میں نے عرض کیا اس سے پہلے کئی مرتبہ، کہ جب اس کے اوپر خوشحالی آتی ہے تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ میرے اپنے ہاتھ سے جو میں نے محنت کی تھی، کوشش کی تھی، یہ اس کا نتیجہ ہے، اور اس کا ذہن اس طرف نہیں جاتا کہ اس کو جو خوشحالی ملی ہے، نعمت ملی ہے، بسا اوقات اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو آزما رہے ہوتے ہیں اور اس کو جانچ رہے ہوتے ہیں کہ اس خوشحالی کے اندر یہ کیا کر رہا ہے. تو ضروری نہیں کہ کوئی بھی نعمت اور خوشحالی ملے تو وہ انسان کے اپنے ہی ہاتھ کا کسب ہو تو تب ملے. کبھی کبھی بغیر کسب اور محنت مزدوری کے بھی اللہ دنیا دے دیتے ہیں، کبھی میراث میں مل جاتی ہے، کبھی گفٹ میں مل جاتی ہے، کہیں زمین کھودتے ہوئے اچانک سے خزانہ مل جاتا ہے، کہیں راستے میں پڑی ہوئی مل جاتی ہے، کہیں کسی کی طرف سے صلہ اور عطیہ کے طور پر مل جاتی ہے. دنیا تو کسی بھی طریقے سے مل سکتی ہے، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ دنیا اگر زیادہ مل رہی ہے تو یہ بھی اس بات کی نشانی نہیں ہے کہ یہ انسان اللہ کے ہاں کوئی مقبول ہے، بلکہ دنیا اللہ غیر مقبولوں کو تو زیادہ دیتے ہیں، مقبول کو بھی کبھی دے دیتے ہیں.
दुनिया की फरावानी नेक लोगों पर तो आमतौर पर कम होती है, बुरे लोगों पर तो ज्यादा होती आ रही है, ताकि हुज्जत तमाम हो जाए उनके ऊपर। अब यहाँ पर जो मेरा उनवान चल रहा है मौजू वो ये है कि बरकत और बेबरकती के असबाब, फरावानी कुशादगी और बहरान के असबाब क्या है इस्लामी नुक्ते नजर से। याद रखें जब हम इन असबाब को तलाश करते हैं तो इन असबाब की दो किस्में हमारे सामने आती हैं। एक किस्म वो तो वो है कि जो अवामी खुराफात, अवामी इस सोच पाई जाती है, अवाम कुछ चीजों को बेबरकती, बहरान और तंगी रिस्क का सबब कुछ चीजों को बना रही होती है, और जब हम उनको तलाश करते हैं तो कुरान और हदीस में हमें उनका दूर तक भी कोई ऐसा सबब होना उनका नजर नहीं आता कि इनकी वजह से बेबरकती या इनकी वजह से तंगी रिस्क आ रही है। और जो असल असबाब हैं जो इस्लामी तालीमात से सामने आते हैं उन असबाब की तरफ आम तौर पर नजर ना डाली जाती है ना उनकी तरफ वैसे जाती है। तो इसलिए पहले तो अवामी खुराफात, मसलन आम तौर पर लोगों का ये नजरिया है कि घर के अंदर कोई नाखन टूट कर गिर गया, नाखन काट कर फेंक दिए, तो जिस घर में नाखन गिरेंगे तो उस घर के अंदर रिज़क की तंगी आएगी, कर्जा चढ़ेगा, मकरूज होगा। ये आम तौर पर माशरे के अंदर ये एक नजरिया सुनने में आता है, और फिर इस पर अजीब गरीब किस्म के किस्से भी बनाए होते हैं, अपनी तरफ से झूठे वाकयात बनाए होते हैं। और एक ऐसा लतीफा बचपन में हम भी सुना करते थे कि चोर कहीं चोरी करने गया, उसका नाखून कहीं टूटा हुआ था तो वो गिर पड़ा घर में, तो वो अपनी चोरी छोड़कर नाखून ढूंढने लग गया, अंधेरा था, सुबह तक नाखून ही ढूंढता रहा, रात गुजर गई तो सुबह मालिक ने उसे पकड़ लिया, जैसे ही जा आग खुली, उसने कहा तू चोरी करने आया, उसने कहा बिल्कुल करने आया था, लेकिन फिर की क्यों नहीं है, उसने कहा इस वजह से कि रात को मेरा नाखून टूट गया, मैंने कहा नाखून इधर पड़ा रहेगा तुझ पर कर्जा चढ़ेगा, तो इस वजह से मैं सारी रात नाखून ढूंढता रहा कि कहीं तुझ पर कर्जा ना चढ़े। ये देखें ड्रामा, यानी जिसको सुनते ही आदमी की हंसी निकल जाती है कि वो चोर जो उसको लूटने आया था, उसका माल लूटने आया था, वो बेचारा लगा है अपना नाखून तलाश करने पे कि हसरत पे कर्जा न चढ़ जाए। तो इस किस्म के ड्रामे, बल्कि हम देखते हैं घरों में नाखून काटे जाते हैं और नाखून काट के गड्ढे करके दरवाजा खोल के कस के बाहर फेंकते हैं, जाके गटर वाली नालियों में गिर जाते हैं और रास्ते में पांव के नीचे भी आते हैं, नालियों में, गटरों में चले जाते हैं, नालों में चले जाते हैं, गंदे नालों में। असल में बात यही है कि दुनिया में हम सारे ही फनकार हैं, होशियार हैं, कलमकार हैं, लेकिन दीनी और शरीयत एतबार से बिल्कुल कोरे कोरे और डोरे, पता ही कुछ नहीं है। अब ये जो नाखन है, बाल है, ये भी इंसान के जिस्म का हिस्सा है, और इंसानी जो चीजें हैं अल्लाह ताला ने इनकी एक इनको एक तकरीब दी है। देखें दुनिया की हर चीज का चमड़ा उतारा जा सकता है, उसको दिबावत देके पाक किया जा सकता है, खिंजीर का पाक नहीं होगा, नजसुल ऐन है। दूसरा एक इंसान है जिसका जिसको अलग रखा गया है, क्यों? इस वजह से कि ये इंसान की इज्जत है, तकरीम है। कोई काफिर भी हो जिसने 100 मुसलमानों को भी कत्ल किया हो, आप उसकी भी चमड़ा नहीं उतार सकता, उसको मार देंगे, ज्यादा से ज्यादा कातिल है, सजा हो जाएगी। तो इंसानी जिस्म की तौहीन करना, मुसला करना, टुकड़े करना, अजा को काटना इस्लाम में है ही मना। अब ये जिस्म जहर बात का, ये बाल हो गए या ये नाखन हो गए, ये भी इंसान के जिस्म का एक हिस्सा है। अब इनके बारे में भी यही है कि इनको काटा है तो आप किसी किनारे पर डाल दें, चाहे अपने घर के गमलों में ही डाल दें, गमलों में ही डाल दें, क्यारियों में डाल दें, किनारे पर दफना दें, लेकिन कहते हैं कर्जा चढ़ेगा। ये हमने अपनी तरफ से तंगी रिस्क का एक सबब बनाया हुआ है, और जाहिर बात है इसका कुरान और हदीस से कोई ताल्लुक नहीं, ये सिर्फ जो हालात फैलाई हुई बात है, खुराफात है।
सिर्फ एक मामले नहीं है, अगर हम तलाश करें तो मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह हकीमुल उम्मत, उन्होंने अगलातुल अवाम एक किताब लिखी है और उसमें इस तरह की बहुत सारी चीजें उन्होंने जमा की है। इस तरह की चीजें मसलन हमारे यहाँ मुसल्ला पर नमाज पढ़ी है तो मुसल्ला नमाज के बाद फौरन उठाना है आपने, चाहे किसी कोने में भी अगर पड़ा है तो उठा देना है आपने। क्यों उठा रहे हो भाई? कोई कहता है जी इसके ऊपर शैतान आएगा, कोई कहता है जी इसके ऊपर जो है इसको इसी तरह खुला रखना ठीक नहीं है, इससे तंगी पैदा होती है। तो अब ऐसे ही जो हालात से कोई पूछेगी, मस्जिदों में तो रात दिन इधर सफे पड़ी रहती है खुली, ये जा नमाजें पड़ी रहती हैं, इमाम की जा नमाज भी पड़ी रहती है और बाकी भी सारी जा नमाजें जो है वो सफे खुली पड़ी रहती हैं, तो जाते हुए इनको क्यों नहीं आपने रोल किया और क्लोज करके किनारे पर क्यों नहीं रखा? तो इधर नहीं आता शैतान? या घर के अंदर जो कालीने पड़ी है जिनके ऊपर हम वैसे नमाज पढ़ते हैं तो उस कालीन के ऊपर नहीं आता, एक जा नमाज के ऊपर आ जाता है। और कुछ कहते हैं तंगी हो जाती है, तो ये तंगी के वो असबाब हैं जो हमने अपनी जहालत से बनाए हुए हैं। अगर आप मजीद आगे जाए कोई कहते हैं जी बाल घर में देते हैं फिर भी ये मसला है, तो मैंने कहा फिर जो है फिर तो हिजाम हजरात जो है उनकी दुकान में तो कभी बर्तक कुश्ती भी नहीं होगी, हर वक्त बाल ही बाल है। और फिर हैरानी की बात यह है कि यही बाल यही नाखन हमारे जिस्म के साथ भी होते हैं वहां बरकत आ जाती है। और अजीब बात यह है कि जैसे ही जिस्म से दूर होते हैं तो वो बेबरकत हो जाते हैं। ये अजीब सा मसला है, जिस तरह के मुर्दे को नहलाते हैं तो मुर्दे को नहलाने के बाद जो साबुन इस्तेमाल हो गया, जो तौलिया इस्तेमाल हो गया, जो कपड़े दस्ताने वगैरह इस्तेमाल हो गए, वो कहते हैं जी इनको दफना दें, या देहातों में कहते थे मस्जिद में ले जाए तो लबा को मौलवी साहब होते हैं, आजकल चूंकि महंगाई ज्यादा होगी कहते हैं चुप करके रगड़ जाओ। तो ये सारा काम हम सुनते आ रहे थे, एक अरसे से सिलसिला चल रहा था। एक तरफ से तो कहते हैं क्यों जी ये इसका साबुन क्यों नहीं इस्तेमाल करना, कहते हैं पछामा लग जा सकता, पछामा लग उससे। अब डॉक्टरों से पूछे तो हंसते हैं, कहते हैं ये असबा अपने तरफ से लोगों ने निकाला, वो असबा कोई बीमारी नहीं। हमारे डॉक्टर साहब है उनके पास हंसते वाले बड़े मरीज आते हैं, वो टीके लगाते हैं पैसे देते हैं। मैंने उनसे पूछा मैंने कहा असबा कोई बीमारी है? तो आगे सांस के कहते हैं नहीं। मैंने कहा ये फिर टीके की जोर रहे तो सा है लोगों की नफसियात दिन के होते हैं मोड़ मोड़ मड़े को लाने में भी पानी पार के लास्ट रख देना पैसे चार करना उनका तसली दिल जा दिल तसली में हो जाता है। नफसियाती मसले है ना नफसियाती, तो आपको खैर होगी अल्लाह खैर कर सकते। तो इस तरह की चीजें होती हैं आप लोग। बहरहाल अर्ज कर रहा था कि बाल हो गई, जब मुर्दे की भी बात कर रहा था तो वो उधर से कहते हैं पछामा लग सी। और बड़ी अजीब बात यह है कि उसके जिस्म के साथ जो लगा हुआ पानी है वो बाहर आता है तो आए पांव के नीचे जाता है, जाए गटरों में जाता है, जाए ना जी ना, ये उसकी तोहीन है। क्या करें जी इसके पानी को आप किसी जगह स्टोर करें? मैंने कई ऐसे घर देखे हैं अच्छे खासे मार्बल टाइलें लगी हुई, एक कमरे में कोने पर कच्चा, वो मैंने पूछा ये क्या है? लगे बंदों मुझे तो पता है जी आदत है, तो कहते हैं जी इधर मुर्दा शुर्दा नहा सकता। तो मैंने कहा मुर्दा बाथरूम में लगा दे यार, आजकल बड़े बड़े बाथरूम बनाते हैं आप, उसके अंदर भी चरपाई जा सकती है, फटा जा सकता है आदमी आराम से। और आप नहीं जी नहीं नहीं जी तोहीन होती है उसका पानी बाथरूम में। मैंने कहा जब तक वो जिंदा था उसका पानी गटरों में जा रहा था, आज उसकी रूह निकली है, हजरत कितना गौसे आजम हो गया है कि इसके जिस्म के साथ लगा पानी वो बाहर नहीं जाना चाहिए। ये कौन सा नया सा फलसफा है जो हमने निकाल लिया? और फिर आप देखेंगे मस्जिद में हमारी गाड़ी खड़ी है सामने, तो ये गाड़ी जाती है फिर इसमें नहलाया जाता है, पानी नीचे इसमें टैंकी में स्टोर होता है, आगे पाइप शरीफ लगा हुआ है, फिर गाड़ी बाहर जाती है खास जगह होती है वहां पाइप खोलते हैं पानी उधर चला जाता है, कतरा नीचे नहीं करना चाहिए। ये जब हम उलमा से इल्म से दूर भागते हैं ना तो फिर जाहिलों की बस्तियां होती है, फिर जाहिल ही जाहिल होते हैं हर तरफ, फिर इस किस्म की बातें शुरू हो जाती है। मुर्दा रास्ते पर लेके जा रहे होते हैं
और जी आहिस्ता चले, तेज न चले, आवाज लगती है। कई मतलब मैंने सुनी आवाज। हालांकि इन जैनों को मालूम होना चाहिए आदाब में से ये है कि मुर्दे को तेज लेके जाने। क्यों फरमाया ये मुर्दा अगर अच्छा है तो इसको ठहराना, देर करना इससे इस जो है ज्यादती है, क्योंकि आगे इसके लिए जन्नत का बाग तैयार है और आप दुनिया में इसको ठहरा रहे हैं ज्यादा। दुनिया मलऊना, दुनिया तो मलऊन है, आप इसको उसकी जन्नत के बाग की तरफ लेके जाए जल्दी। अब आप ज्यादा देर आहिस्ता आहिस्ता लेके जा रहे हैं तो आप उसमें ज्यादा देर कर रहे हैं। और अगर ये मुर्दा बुरा है तो इसकी क्यामत फकत कामत क्यामत, मरने से क्यामत शुरू हो गई है। आप इस मुर्दे का खाता शुरू अजाब का, अजाब तो आप आहिस्ता आहिस्ता अपनी तरतीब से भी आगे चलते रहेंगे, लेकिन मरने के साथ इसका आखिरत का मामला शुरू। अब अपने कंधों के ऊपर एक बोझ है, इसको जल्दी से उतारो, बोझ है जल्दी से उतारो। यहां हजरत कहते हैं आहिस्ता जी आहिस्ता आहिस्ता, ये कहा है उछाल के ना लेके जाओ, ये नहीं कहा आहिस्ता लेके जाओ। कोई आवाज लगाता है नारे फलां कलमे फलां कलमे शहादत, हालांकि आप उठा के देखें आप इस्लाम जब सहाबा उसके साथ जनाजे के साथ जाते थे तो आहिस्ता आहिस्ता क्या कहते हैं वो बिल्कुल सर झुकाए हुए और अपनी मौत और आखिरत को सोचते हुए जाते थे। बल्कि एक रिवायत में आता है तीन जगहों पर खामोशी इख्तियार की जाती थी, उनमें से एक जगह कौन सी थी, उनमें से एक जगह जब जनाजा लेके जाते थे तो सहाबा खामोशी इख्तियार करते थे। यहाँ अपने तरफ से शुरू कर लेते हैं। बहरहाल ये तो मेरा मौजू ही था, उस तरफ में चल पड़ा मौजू, मेरा जो चल रहा था कि अपनी तरफ से बेबरकती के असबाब बनाए हुए हैं हमने, घर में नाखन ना गिरे, घर में बाल ना गिरे, तफसील से भी बयान कर चुका, रात को झाड़ू ना दो, क्या उसी बेबरकती आए कुथा लिखा है रात को भाई झाड़ू लगाना सफाई है। इन अल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतहहिरीन, अल्लाह फरमाते हैं मैं सफाई करने वालों को पसंद करता हूं। अत्तहुरु शत्रुल ईमान, आधा ईमान है, ईमान के बड़ा हिस्सा है। और हजरत कहते हैं रात ही नहीं होनी चाहिए, ये तो फिर आपने अपनी तरफ से वो जो चीज महबूब थी अल्लाह की, वो जो आधा ईमान था आपने रात को बंद कर दिया, रात को झाड़ू नहीं लगाना तो फिर क्या लगाना है, चादर उतारो उसे वो लगाओ, फिर झाड़ू नहीं लगाना। इस किस्म की चीजें मुख्तलिफ। अच्छा जी, कंगा टूटा हुआ नहीं करना, टूटी जिसके दो दाने टूट जाए न करें, तंगी आती है जैसे, अजीब बात है। ओ भाई टूटा हुआ कंगा इसलिए नहीं करना चाहिए कि वो जख्मी करेगा, बाकी कोई शरी मसला तो नहीं है कि टूटी हुई कंगी करने से रिस्क में जो है। टूटा हुआ आईना ना देखना, आईना देखने से टूटा हुआ आईना उससे भी बरकती आती है। चराग को फूंक से ना बुझाए, बेबरकती आती है। सब इस तरह की जो चीजें बाज अगर बाज रिवायात में आई भी हैं तो उनका ताल्लुक इससे नहीं है कि शरण ये चीज मना है या इससे बेबरकती आती है, ये कहीं भी नहीं। बल्कि चराग पहले होते थे उसमें तेल होता था और ओपन चराग होते थे कश्ती नुमा इस तरह के। अब तो अब इसमें ये होता था कि पहले चराग चूंकि कश्ती नुमा से होते थे, अब कश्ती नुमा से जो चराग है तो जब उसमें आप फूंक मारेंगे तो वो तेल निकलेगा बाहर जाएगा, आग लगी हुई है ऊपर तो क्या होगा, इस घर को आग लग गई, आग घर के चला बसे। तो वो तो एक इंतजामी मसला है, कोई शरी मसला नहीं है कि तंगी रिजक आ जाती है, ये कहां लिखा हुआ है। फूंक नहीं मारना फिर तो ना आग तला करके मोमबत्ती तो समझ आओ, अजीब बात है। अच्छा इसी तरह जो है अंधेरे में खाना ना खाएगी क्या होगी, तंगी आएगी। तो पाकिस्तान में तो खाते ही अंधेरे में इतना क्या कर सकता, पाकिस्तान तो ही अंधेरे का, तो ये अंधेरे में खाना ना खाएगी, अंधेरे में नमाज ना पढ़ेगी। अच्छा ये भी मसले, अंधेरे में नमाज नहीं होती, ये कई मुफ्तियों के मैंने मसले सुने, मुफ्ती आज इफ्ताह नहीं मदरसे वाले मुफ्ती नहीं अवामी मुफ्ती, फोन पर कई वक्तों में लोगों ने पूछा, मैंने कहा भाई मसला ये है कि अंधेरे में नमाज पढ़ना जायज है
जब आपको किबले का सही रुख पता चल गया आप बिल्कुल नमाज पढ़ें। वो जो बाज ने लिखा है अंधेरे में नमाज कराहत तंजीही अगर बाज कहते हैं, तो वो इस वजह से कहते हैं कि किबला जब तक उसको कंफर्म नहीं है तो वो उस वजह से मसला है। ऐसा नहीं है कि अंधेरे, अंधेरे में तो ज्यादा खुशबूजू होते हैं, ज्यादा अल्लाह ना अच्छी मुलाकात होती है कि ना 10 लाइट ना के पढ़ सके, मस्जिदी भी बिजली ला के कर सके, या घर के अंदर जो है सब सबको दिखा के पढ़ेंगे, तो अकल के भी खिलाफ बातें होती हैं इस तरह की। खैर ये तो दरमियान में दाएं बाएं की कुछ चीजें मिसाल में दे देता हूँ। मेरा उनवान तो ये है कि बरकत और गैर बरकत, आगे बरकत के असबाब क्या है। अवामी एतबार से इस किस्म की बातें होती है, टूटा हुआ बर्तन जी उससे आप मत खाएं पिए, उसे टूटे हुए बर्तन में बेबरकती होती है, रिजक में तंगी आती है। रिवायात में तो ये नहीं है, रिवायात में तो सिर्फ जो रोका गया है उसको हम नहीं शरई नहीं है, नहीं इरशादी है। अल्लाह के नबी ने अगर किसी चीज से रोका है तो उसकी दो किस्में होती है, नहीं शरई शरई एतबार से गलत है, नहीं इरशादी शरअन गलत नहीं है, आपको नुकसान हो सकता है आखिरत में नहीं कब्र में नहीं दुनिया में, दुनिया में सेहत के एतबार से फिजिकली, मसलन रात को चराग गुल करके सो, चराग जला के ना सो, क्यों? एक तो तेल खाऊंगा जलता रहेगा नुकसान होगा, दूसरा चराग रात को चूहा आया उसने ढेल दिया अगर उसको, तो वही सीखा एक शरारती चूहा है उसकी कोशिश ये होती है कि मैं सटा शैतान उसको टकल आने में छुआ दे, तो इसलिए आपको नुकसान हो सकता है। रात को तुम ऐसे मंडेर छत पे ना सो जिसका किनारे पर बाउंड्री ना लगी हो, वरना हम पर कोई जमा नहीं उसका, गुस्से में फरमाए क्यों? शरी मसला तो नहीं है, इसलिए कि रात को जब आप करवट बदलेंगे तो क्या पता है कहां से कहां पहुंच जाए, फिर नीचे फिर अस्पताल और शायद कब्र में पहुंच जाए, नुकसान होगा। तो ये चीजें उस तरह की हैं, चप्पल वगैरह कोई बंद चीज आप पहनते हैं तो देख के पहने, कहीं अंदर सांप ना बैठा हो बिच्छू ना बैठा हो, क्योंकि बिच्छू और सांप ऐसी जगह ढूंढते हैं जिस तरह की रवायत में चीर आई चप्पल उठा के आगे फेंका बीच में से नाक निकला तो आपने ये फरमा दिया। तो ये वो नहीं है जिनका शरीय एतबार से ताल्लुक नहीं है, कब्र अशर के साथ नहीं है, बल्कि हमारे दुनिया में नफा नुकसान के साथ है, दुनिया भी नफा नुकसान। तो अल्लाह के नबी ने वो चीजें बता दी। अब इसी तरह का मसला है कि टूटे हुए बर्तन में मत तुम खाओ पियो, तो टूटे हुए बर्तन में क्यों रोका है? साथ ही नहीं फरमाया इससे बरकत आती है, ये पाकिस्तानी आशी है। ये कौन सा आशी है? ये पाकिस्तानी अजमी आशी है। यार इतना फरमाया मत खाओ क्योंकि इससे नुकसान हो सकता है। नुकसान क्या है? वो टूटा हुआ बर्तन है, एक तो वो टूटी हुई जगह जो होती है वो उसकी मैल जमी रहती है, और नफीस नफासत वाले जो लोग हैं ऐसे बर्तन को देख के पीछे हट जाते हैं, पीछे हट जाते हैं, मैल जमी रहती है, साफ नहीं होता। दूसरा इस वजह से कि वो बर्तन जो है वो टूटा हुआ जब आप उसको मुंह से लगाएंगे तो अचानक ऐसे खींचा तो कुछ और ना हो जाए, शुंड चाहे दरार पार चले, तो ऐसा भी हो सकता है। वो जिस तरह के एक बस में जा रहे थे, खाने पीने की चीजें मिली, एक हजरत हाथ से खाना शुरू कर दिया, एक हजरत जो है चम्मच कांटा लेकर शुरू हो गए, तो वो जो हाथ से खा रहे थे उसको कहते हैं दूसरा मौलवियां हर जगह सूफियां सुना अपना काम कर देते, इस नल क्यों दे इस नल खाना इधर दी थी तो बना। उसने कहा जी मेरे हाथ साफ है, अभी साफ किए थे, तो मैं ज्यादा बेहतर ये समझता हूँ शरीय और सुन्नत के दीवार से ज्यादा बेहतर यह कि हाथ से बरह रास खाए जो लजत इसमें है जो बरकत इसमें। ओ नहीं नहीं इससे क्या होता है जी, आप खाएं बिना आपको क्यों नहीं कहा उसका क्या होता है? गुस्से में आगे थोड़ी देर आगे जंप लगा गाड़ी को और कांटा उसके मुंह की तरफ ऐसे जा रहा था पहुंचा था, जंप लगा तो वो ऐसे क्या शून्य जो चढ़े और जी बदल गया और फिर खून के फुहारे शुरू हुए, तो हजरत साहब ने सूफी साहब ने ऐसे पलट के फरमाया कभी कभी यूं हो जाता है। उसने कहा ना क्यों होता है इस वक्त? तो अब हजरत साहब ने फरमाया कभी कभी यूं हो जाता है, जो तरीका इस्लाम ने बताया वो ठीक है, ठीक है चम्मच से खाना मना नहीं है, आप पिज्जा शिजा खा रहे हैं तो कभी कांटा छुरी चम्मच आपको जरूरत आएगी उसमें, वो अगर नहीं इस्तेमाल करेंगे तो सारे गोंड मोड़ सकते हैं, पीटी उड़ा सकते हैं, आज का ड्रामा लगे थे जिधर जिधर कोई कहते कोई नवी ओपनी का ले उसका कांट उसको पता ही नहीं था फेसबुक पर चढ़ी थी, तो इसलिए आप जरा उसमें भी देखें, लेकिन ये है कि आदत ना बनाई जाए कि बिल्कुल उनको तंग कर दिया जाए।
अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने शागिर्दों के साथ एक शादी में चले गए, जैसे बाद शादियों में खाने इस तरह खिलाए जाते हैं, जिस तरह की आने वाले शायद गले आए हैं उनको खिला रहे हैं खड़ा करके। तो कुछ अरसा से तो ये काम ज्यादा चल रहा था, आजकल फिर थोड़ा थोड़ा इंसानियत में हम आ गए, आप कुर्सियां रखी होती हैं बगैर, अल्लाह मजीद तौफीक दे कि दस्तरखान पर आ जाए। लेकिन पहले दरमियान में एक अरसा ऐसा भी गुजरा है कि हर शादी में आप जाते थे तो कुर्सी कोई होती थी, बस डालो घूमो फिरो खाओ, या कुलून कमाता कुलून आम, कुरान कहता है ऐसे खाते हैं जिस तरह डंगर पकड़ खाने लगे। डंगर कैसे खाते हैं, अल्लाह ने काफिरों की तस्वीर दी है डंगरों के साथ, डंगर खाते हैं उसमें दो बातें होती है, एक ये है कि गधा खाता है तो उसकी जिंदगी का कोई मकसद नहीं है, उसकी जिंदगी के उसकी अपनी जात के दीवार से दो ही मकसद है, वो आपका मकसद अलग है बादशाह डाले के साथ, उसका अपना मकसद ये है पेट और शाओ, खाओ तो उधर जुलो तो इधर खाओ, क्या बस उसकी जिंदगी के दो ही मकसद है। दूसरा उसका तरीका ये है कि गधा थका हुआ भी आए ना गिरता गिरता आप चारा डालें तो फिर भी खड़े होके खाएगा, बैठ के खाना उसकी फितरत भी नहीं, जोरदार ऐसी कहंदा ऐसी खल की खासी। तो ये काम आजकल इंसानों ने शुरू किया हुआ है गधों वाला, तो अब ये तरतीब वहां से इस तरह चली। बहरहाल मैं अर्ज कर रहा था कि ये कुछ चीजें अपनी तरफ से बना दी हैं हमने, इसका इस्लाम से या इस्लामी नुक्ते नजर से बरकत आदमी बरकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता, ये सिर्फ और सिर्फ इंसान की सेहत के दीवार से। अब इस पर मैं बहुत सारी मिसालें और भी दे सकता हूँ लेकिन बात फिर उधर चली जाएगी। अब आए इस्लामी तालीमात की रूह से बरकत और आदमी बरकत बेबरकती के असबाब क्या हमारे सामने आते हैं। सबसे पहली चीज है हलाल हराम की तमीज करना न करना। कोई आदमी अगर हलाल हराम की तमीज करके अपना रिस्क कमाता है इस फिक्र के साथ जज्बे के साथ तो उसमें बरकत आएगी, अपना पराया का इम्तियाज रख के चलता है। और कोई आदमी अगर जहां से हो पैसा होना चाहिए तो लाजमान इसके माल में बेबरकती तबाही साथ साथ आती है, क्योंकि जाहिर बात है जब ये हराम का पैसा लेता है तो जुल्म के साथ आता है, वो जो चीज जुल्म से हासिल की जाए तो वो फिर जुल्म वाली जगहों में ही लगती है और बरकत से खाली होती है। मुफ्ती शफी रहमतुल्लाह अलैह बड़ी खूबसूरत बात इरशाद फरमाई है, बरकत ना हो इसकी क्या निशानी है, वो फरमाते हैं दो बड़ी निशानियां तो हैं, एक ये है कि जहां 100 रुपए 500 रुपए तक के आपका कोई काम जायज होना चाहिए आप वहां हजारों लगा के तंग बैठे हैं काम फंसा हुआ है, जरा देखें मसला क्या है। नंबर दो, आपका माल वहां लग रहा है जहां आपका जी नहीं चाहता लगाने लेकिन मजबूरी है, डॉक्टर आगे फंस गए, डॉक्टर आते कट लाख रुपया था ऑपरेशन तांग कर सा फला हो गया, डॉक्टर आगे फंस गया, खुदा ना खास्ता थाने में फंस गया, वकील साहब के आगे फंस गया, तो मुख्तलिफ जगहों पर जो फंस गया ना फंस फंस के जो रकम लगा रहा है अभी दिल तो नहीं चाहता, तो कभी आजमाइश होती है, माल जरूरी का हमेशा आराम ही हो लेकिन उमूमी तौर पर सर देख लेना चाहिए कि इस माल के पीछे क्या मामला है कि जो जुल्म के रास्तों में जा रहे हैं ज्यादती के रास्तों में जा रहे हैं, न चाहते हुए ऐसी बच्चे ने पत्थर मारा किसी की गाड़ी का, वो कीमती गाड़ी थी करोड़ों रुपए की, शीशे भी फिर लाखों में था फंस गया, अब जगह में फंसा हुआ है चटी दो जमीने बेच रहा है, तो इस तरह के मसायल भी हो जाते हैं अचानक से। अच्छा जी, तो हलाल हराम की तमीज न करना बेबरकती को लाता है, और जो इन चीजों में तमीज करता है वो बास लोग ऐसी तमीज करते हैं मैं हराम आता हूँ। एक पुलिस वाले हैं रिटायर हो गए यहाँ ही रहते हैं, सफेद दाढ़ी है खूबसूरत, नीचे डीपीओ ऑफिस के आगे खड़े होते थे अक्सर, वो एक मरतब मुझसे पूछने लगे ठीक ना, तो वो एक मरतब मुझसे पूछने लगे कि जी मैं ड्यूटी पर था तो एसपी या डीएसपी वहां से गुजर रहा था तो उसने मैंने सलूट की उसने गाड़ी रोकी मेरी दाढ़ी पे हाथ ऐसे फेरा, कुछ अच्छे हिल वाले लोग भी होते हैं तस जो है वो खुदा तस लोग भी होते हैं, तो ऐसे देखा हाजी आप इधर आपकी ड्यूटी नहीं होनी चाहिए फला फला, फिर मुझे उसने जेब में हाथ डाला तो 100 या 200 रुपए उसने निकले उसने मुझे दे दिए, मैं नहीं ले रहा था बस जबरदस्ती करके निकल गया।
पूछ मुझसे ये रहा था कि मैं अपने बच्चों को पुलिस में होते हुए यहां तक पहुंचा हूं, कोशिश की हराम ना खिलाऊं, ये पैसे मैं क्या लूं? आपको पता है आमतौर पर हमारे मसाइल कुछ वसाइल सर अच्छे नहीं होते, तो मैं क्या लूंगा? मैं हैरान हूं, ये सिर्फ एक वाक्य नहीं है, बेशुमार ऐसे वाक्यात, बस पूछने वाले पूछते हैं, मैं हैरान होता हूं यार। असल बात हम उसकी जाहिरी शख्सियत को देखते हैं, कुछ नजर नहीं आता, लेकिन उसके अंदर का किरदार ऐसा बोल रहा होता है कि हम भी उस पर फख्र कर रहे होते हैं। ये है अल्लाह ऐसी सिफात सबको अता फरमाए। तो हलाल हराम की तमीज ये बहुत बड़ी चीज है, वरना में बरकत ही आएगी। अच्छा, किसके साथ साथ? और आप इस्लाम ने फरमाया ना कि एक ऐसा जमाना आने वाला है इंसान के ऊपर कि आदमी कमाएगा और हलाल हराम की तमीज के बगैर कमाएगा, उसको कोई परवाह नहीं होगी कि आने वाला हलाल हराम माल जो है हलाल का है या हराम का है, कहेगा आना चाहिए बस खैर है। बल्कि बाज अपने दिलों को तसल्ली देने के लिए अंदर से ही मुफ्ती से फतवा लेकर अपने इधर रख दे, थोड़े से और आगे बढ़ेंगे तो किसी आम से आलिम से, जिस बेचारे को ज्यादा हलाल हराम के मसाइल नहीं आते होंगे, उससे कहेंगे ये था, वो बेचारा चूंकि खुद नहीं समझता इतना ज्यादा, हाँ जी ठीक है ठीक है, तो ये एक और सनद के साथ हो जाएगी। और किसी मुस्तनद आदमी से नहीं पूछेंगे क्योंकि दिल का खटका लगा हुआ है यार, है गड़बड़ी की। और आप इस्लाम ने फरमाया कि जब तेरा दिल खटके ना किसी चीज पर यार है, और किसी फतवा देने वाले का फतवा तुझे मुतमईन ना करे, समझ कुछ है दाल में का बता, और जिस पर तेरा दिल मुतमईन हो जाए ना, समझ ये नेकी नेकी। तो ये होता है, मैंने एक मतलब एक मसला देखा, जामत रशीद की तरफ वो मसला गया, पहले किसी आम मौलवी साहब की तरफ गया, मसले में पूछने वाले ने पूछा था, हजरत मैं रिटायर हुआ हूँ, 20 लाख रुपए मेरे पास मौजूद हैं, लेकिन मैं कारोबार कोई नहीं जानता, मैं चाहता हूँ इस पर अब किसी से कारोबार कर भी नहीं सकता, कहीं भी तेरी नौजवान, तो ये 20, अच्छा ये आज का मसला भी नहीं है, तकरीबन 15-16 साल पहले का मसला है। तो मैंने किसी उसमें पढ़ा था उनके जर्बे वोमेन में, तो अब मैंने मसला उससे पूछा, मौलवी साहब से, क्या ये मैं बैंक में रख के मुझे कारोबार नहीं आता, उससे आजकल जो नाम में आज प्रॉफिट है जो असल में सूद है, क्या ये हासिल कर सकता हूँ? तो मौलवी साहब ने कहा, चूंकि आपकी बड़ी लाचारी है, बेबसी है, बेकसी है, आप हालत इज़्तिरारी में आ गए हैं, काम आपको कोई आता नहीं है, जमाने में किसी पर एतमाद किया नहीं जा सकता, अब मजबूरी है, तो लिहाजा आपके लिए गुंजाइश है। कहते हैं मैंने गुंजाइश के तहत ले तो क्या पैसे होता, लेकिन मेरा दिल मुतमईन नहीं है। तो मैंने ज़र्बे मोमिन वालों से कहा, मैं आपको लिख रहा हूँ मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब जावेद रशीद, आप सर इस बारे में, उन्होंने तो पहले क्लास ली उस मौलवी की, उन्होंने कहा यह अजीब आदमी है कि एक आदमी के पास 20 आज का ये समझे 20 लाख, आज का 60 लाख, एक आदमी के पास आज का 60 लाख है, और वो कहता है जी मुझे काम काज नहीं आता, तो मैं सूद लेना चाहता हूँ बैंक में, फिक्स्ड डिपॉजिट में ले जाता है, और वो हम उसे कहें तू हालत इस्तेरारी में आ गया है, वो 60 लाख आला भी मजबूर होते हैं, अजीब बात है, पहले इस बात को तो सोचो मौलवी साहब, बस उसको लग गया मजबूर बनाने पर। वो जिस तरह अल्लामा इकबाल के पास अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाए थे, पूरी रात आपस में इनकी बात होती रही, कुछ कानूनदान वहां चले गए, और जी सूद के बगैर मुआशरा मुल्क चल नहीं सकता, कुछ इसके बारे में तख़फीफ़ात होनी चाहिए, फना होना चाहिए, तो वो उन सब के दलाइल सुनते रहे या हंसते रहे, आखिर में जब उनके दलाइल खत्म हुए तो अनवर शाह कश्मीर रहमतुल्लाह अलैह मुस्कुरा के कहने लगे, जवाब दूं? जी दे दीजिए। अनवर शाह कश्मीरी जो इतना हाफजा वाला इंसान था कि पढ़ाते हुए 20 साल 30 साल पहले की पढ़ी हुई बातें भी सफे के साथ बयान करते थे, जो कहते थे कि देवबंद का सारा कतुखाना जला दिया जाए, अनवर शाह दोबारा लिख सकता है। अनवर शाह कश्मीरी कहने लगे, जिनकी वफात पर ही हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, इन्हीं की पढ़ा था पढ़ने वाले ने। अब इन्होंने कहा, भाई जब कुरान और हदीस में एक चीज की हुर्मत वाज़े आ चुकी है और अल्लाह ने कह दिया है फैन लम तफअलु फअज़नु बिहर्बिन मिन अल्लाह व रसूलिह, नहीं बाज आओगे तो अल्लाह और उसके रसूल का ऐलान जंग है, और सूद का 1 रुपया 36 बार बदकारी से बदतर है, मां से मुंह काला करने से भी बदतर है, एक हदीस में आता है।
तो अब इसके बाद जाके तुम मुझसे दलायल के साथ मनगढ़ंत किस्म के दलायल खुराफात से मुझसे सनद जवाज हासिल करना चाहते हो तो मैं आपको एक यही जवाब दूंगा, अगर तुमने जहन्नम में जाने का इरादा कर ही लिया है, खुदा रा हम मौलवियों की गर्दनों को पुल ना बनाओ, मारो छलांग। तो कुछ लोगों को ये शौक भी होता है ना, कई मेरे पास आते हैं, कई कितने ही आए ऐसे फतवे। एक हजरत बहुत बड़े मुफ्ती साहब का फतवा लेकर मेरे पास आए, तीन तलाके दे के कहते हैं मदहोश था। क्या था? मदहोश था। उसने कहीं मदहोश की तारीफ उनसे पढ़ ली थी, सुन ली थी, तो मेरे पास आ गया। तो थे मेरे उस्ताद, तो उन्होंने उनसे भी आप जाके मोहर लगवा रहे, मेरे पास आ गए, मैंने पढ़ा, मैंने कहा हजरत इस पर मोहर तो अभी नहीं लगेगी, पहले आप मेरे कुछ सवालों के जवाब दे दें, मुझे मुतमईन कर दें। जी आपके उस्तादों ने मोहर लिखा है। जी मैंने कहा बिल्कुल लिखा है, अलहद आपका मसला है, तो जरा बैठे, जरा आराम से बैठे। तो मैंने उस पर सवाल किया, मैंने कहा मदहोश किसको कहते हैं? उसने कहा जिसको पता न चले कि क्या हो रहा है, तो उसको जब कुछ पता ना हो और उस हालत में जब वो तलाकें कह दे तो उसकी तलाक नहीं होती, मदहोश, बार बार कहता मदहोश की तलाक नहीं होती। तो मैंने कहा अच्छा, मैंने कहा जो सवाल करूं मुझे जवाब सही देने वरना मैं आपको फिर मोर लगा के नहीं दूंगा। उसने कहा ठीक है जी। मैंने कहा अल्लाह को हाजिर नाजिर करके मुझे जवाब दे दी। मैंने कहा मुझे बताए वाकया कब का है, इतना अर्सा पहले का है, दिन का है, रात का है? जी दिन का है। अपने घर में है, किसी और के घर में? अपने घर में। मैंने कहा कमरे में, बरामदे में, सेल में? कहता है नहीं, बरामदे में। मैंने कहा पास और कौन था? कहते हैं बीवी फना फना फना। मैं उठा मदहोश है पुत्रा, सारा कुछ याद है सीन है, तू मदहोश? तो ये अजीब सी बात है ना, ये कुछ मौलवियों से परमिट ले गया है। और भाई याद रखे जो हलाल है वो हलाल है, हलाल बैन वल हराम बैन, वाज़े है दोनों। किसी के परमिट देने से ना वो हलाल हराम होता है ना हराम हलाल होता है। तो ये भी एक चक्कर लगे हुए हैं। बहरहाल हलाल हराम की तमीज ये जरूरी है, ये नंबर एक सबब हो गया। अगर तमीज करेंगे बरकत आएगी, नहीं करेंगे बेबरकती आएगी। दूसरा सबब, माल बेचने में ज्यादा कसमें खाने। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर चे सच्ची कसम खा रहा फिर भी वला तजअलुल्लाह उर्दत लिअयमानिकुम, अल्लाह के नाम को हल्का समझा हुआ है, कसम कसम रुपए की चीजें बेचना था, पापड़ बेचना था, कसम तो कसम। आप अलैहिस्सलाम ने सारी जिंदगी जो कसमें खाई हैं वो 80 या 82 कसमें हैं, 80 या 82 कसमें हैं। और वो कसमें भी जरा आप उठा के देख लें, वो किस पर खाई हैं? उधर से वो बुत की कसम खा रहे थे तो आपने बुत पर रद्द करने के लिए, अल्लाह की तौहीद को आशकारा करने के लिए रब की कसम खाई, या किसी बात की ज्यादा अहमियत थी, जरूरत थी, तो आपने उनकी तवज्जो हासिल करने के लिए, मसले पर फोकस करवाने के लिए आपने कसम करवाई दीनी मसले। कभी अपनी जात के हवाले से, अपने जाती वफाद के हवाले से कसम नहीं खाई आपने। और गिनी और अमान ऐसी ऐसी कसमें, और इतना माशाल्लाह बाज़े जी भी दिहाड़ी भी ऐसी खा ली, ऐसे भी मंडियों में बाजारों में जिससे पूछे रेट थोड़ा था ना करो जी हजरत कुछ ख्याल कर, वैसे भी गरीब लोग हैं, वो कसम चाह के आसी इतनी भी ताबक नहीं पे दी, इतनी भी आपड़ी है टूर मार दो कसम चाह, व्यवहारी है कसम चाह। तो ये जो ज्यादा कसमें खाता है आप ऐसे में सच्ची भी खाए ना बरकत अपने, अगर ये सौदा बिकवा देगी ज्यादा कसमें फरमाया कि बिकवा देगी लेकिन इसके बरकत को खत्म कर देगी, बरकत नहीं होगी। बरकत किसका नाम है? जिंदगी खुशहाल हो जाए, आराम और सुकून वाली हो जाए, दिल मुतमईन हो, ज्यादा मुसीबतें परेशानियां ना हो, लोगों की चटियां और तावान और थाने वाने इस किस्म के कामों में ना हो, थोड़ा है सफेद पोशी में जिंदगी हयात से इज्जत से गुजर रही है। और बेबरकती क्या होती है? बहुत माल है, करोड़ों का है, लेकिन पति ही करोड़ का रहना चाहता, हर वक्त कभी कहां जलील हो रहा है, कभी कहां फंसा हुआ है, कभी कहां है, पूछो ऐसे ऐसे पागल हुआ फिरता है। जैसे कुरान कहता है ना यतखब्बतु शैतानु मिनल मस, सूदखोर अरबों रुपए भी अगर हासिल कर लेना तो वो आदमी हमेशा आखिरत में तो उसकी ये हालत होगी होगी, दुनिया में भी उसको आप देखेंगे खपती हुआ हुआ होगा। खपती का क्या मतलब? तो पकड़ के किसी को तो नहीं है, क्यों ना गिरे दो। तो ऐसे ही आपको नजर आएगी हर वक्त, बस त्रे दो तो चार, चार तो पांच, दस, उतने चक्कर में चौसी।
और कभी रचेगा नहीं। तो ये हराम वाले जो लोग होते हैं, हराम में पढ़ने वाले वही हैं। अब अल्लाह का दिया बहुत कुछ होता है, देखें एक आदमी तनख्वाह ले रहा है 1,00,000 रुपए 1,50,000 रुपए, अल्लाह ने जमीनें दी हुई है, करोड़ों की जमीने, गाड़ी दी हुई है, बच्चे हैं, उधर तो हुजूर फरमा रहे हैं दो वक्त का खाना है, अपना छोटा सा घर है, कुछ चीज है, गोया कुल कायनात है, कुल कायनात है, एक कमरा भी अगर है, खाने पीने का कुछ थोड़ा सामान है, कुल कायनात मिल गई इसको। इधर हजरत ने जो है चार चार कोठियां बना के, चार चार गाड़ियां रखे और बड़ी बड़ी जमीनें रख के, बैंक बैलेंस करोड़ों का रख के, फिर भी बैठे तो मेरे दफ्तर में और दो लाख ढाई लाख तनख्वाह लेंगे, फिर भी यही सोच होती है किस तरह जाएगा, कहो पता कड़ा कितना फंस जाओ है, कितना फाइन है पैर लुआना, कितना कमीशन देना था, आराम खावा सूर खाओ, ये काम लगा हुआ है, हैरान होता है। और ऐसे ऐसे सफेद पोश लोग उस गाड़ी गाड़ी में जा रहे थे, पास मानसरा के ऐसे सफेद पोश लोग हैं, मुझे मिलते हैं दोस्त हैं, वो बात चल गई, वो कहने लगा जी बस ना पूछे जी क्या, भला कि मुझे पता तो है उनके किरदार का, फिर अपने काम ही जानते हैं किसको क्या है किस ग्राफ पे। तो ये अच्छी यादें नहीं छोड़ते, जाहिर बात है ये माल इंसान की जिंदगी को तंग कर देता है, परेशानियों में डाल देता है, उसकी औलाद पर ये सिलसिले शुरू हो जाते हैं और उसके घर में तबाही बर्बादियां शुरू हो जाती हैं, ये माल चाहे जितना ज्यादा क्यों ना और बर्बाद कर देता है, और फिर जब मरता है लोग उसको कभी अच्छी याद से याद नहीं करते। मैंने पहले भी मिसाल कई मरतबा दी है, हमारे यहाँ तहसीलदार साहब थे दिल नवाज खान, वो हमारा उनके साथ क्या लेना देना, वो कहाँ के थे, अटक पार के थे, यहाँ कुछ अरसा गुजारा, यहाँ रिहायश पसीर थे, किराए की रिहायश थी, लेकिन उनका किरदार हमारे सामने है, उनकी गुफ्तार किरदार, और उनको ट्रांसफर भी अभी बर्दाश्त करनी पड़ी, सब कुछ करना पड़ा, और आखिर में बहुत ज्यादा बीमारी या लालच में भी गए, दुनिया से चले गए, दुनिया से चले गए, और बच्चियां गालिबन 4-5-6 बच्चियां उनकी, एक बच्चा आखिर में अल्लाह ने उनको दिया था, और उनके किरदार को आज भी हम याद करते हैं। इस तरह और कई आए, सिर्फ ये नहीं और कई आए, कई ऐसे पटवारी हजरात, कई ऐसे गिरदावर हजरात को मैं यहाँ जानता हूँ, कई ऐसों को जानता हूँ जिनके मुंह पर दाढ़ी नहीं है, लेकिन उनका करेक्टर मैंने दूर दूर तक सुना है, बहुत फेयर किस्म के लोग, बड़े अच्छे लोग, और कई ऐसे हैं कि अल्लाह माफ फरमाए। और याद रखें ये सब कुछ दुनिया तो बर्बाद करेगा, मैंने कहा मरने के बाद बहुत बुरी बदनामी छोड़ के जाएगा, लोग अच्छे नाम से कभी भी याद नहीं करेंगे, खासकर जिससे ज्यादती की होगी वो तो हाथ उल्टे उठा के उसके लिए जो है पार्सल भेजेगा। तो अल्लाह ताला हमें इस जिंदगी के अंदर जो है कुछ करने की तौफीक अता फरमाए, और हुकूकुल्लाह हुकूकुल इबाद तमाम जितने भी हुकूक हैं अल्लाह ताला उनको आला पैमाने पे अदा करने की